हे गाइस, वेलकम बैक टू माय लोग। तो गाइस आज मैं एक न्यू गन ले आया हूँ जिसका नाम है सुपर शॉट। अब इसका हम अनबॉक्सिंग करते हैं। और गाइस आपको इसके पीछे हमें नजर आ रहा है कि हमें यहाँ पे ना ये दिए हुए हैं। इसके अंदर हम ना डॉट्स ले सकते हैं और इन पे जिसका भी 100 पे लगा वो जीत सकता है। अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। गाइस टाइट हुई है, चलो मैंने खोल दी। देखो यहाँ ये हमें इसका फोटो दिया हुआ है, इसको हम अब आपको बाद में दिखाएंगे। तो गाइस ये रही वो गन। अब हम इसकी बुलेट्स निकालते हैं। तो गाइस हमें इसमें 5 बुलेट्स दिए गई हैं और इसमें हमें 3 शॉट दिए गए हैं। जिस तरह हम इसमें अंदर 1 2 3 डाल सकते हैं और फिर हम इसको प्रेस करेंगे तब यहाँ से शूट होगा और यहाँ से वापस एक गोली इसके अंदर डाल सकते हैं। अभी हम इसको चलाते हैं और गाइस ये ऐसी है, यहाँ पे ऐसे लगेगा। तो गाइस अब ये ऐसे लग गई है ना, सॉरी गाइस ये नीचे गिर गई। अब देखो ये बोर्ड लगा हुआ है ना, तो अब मैं इसके ऊपर मारूंगा। तो गाइस देखा ऐसे लगी है। और अगर आप यहाँ पे 2 रख लोगे ऐसे, ये हमने 1 डाली, ये दूसरी डाली और ये आखिरी तीसरी डाली। तो इसकी वजह से हम इसको पीछे हमें ऐसे करेंगे, ठीक है, ऐसे करेंगे और हमें यहाँ पे पीछे वाइट दिया गया होगा, ठीक है। अब हम इसको शूट करते हैं। देखा हमने पहला 100 पे लगा दिया। अब ऐसे निकाल के ऐसे डाल सकते हैं। आपको ये मेरा वीडियो अच्छी लगी, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और मेरे बेल दबाने को मत भूलना। बाय बाय।